क्या आप जानते हैं कुत्तों की कौन सी प्रजाति सबसे खतरनाक होती है? बॉक्सर। यह प्रजाति शिकारी कुत्तों से उत्पन्न हुई है और इनके जबड़े बेहद शक्तिशाली होते हैं। बुल मिस्टीफ स्वभाव से बहुत आक्रामक। इस टै का उपयोग मुख्य रूप से रक्षक के रूप में किया जाता है। डोबरमैन पिंसर। यह बहुत शक्तिशाली और आक्रामक होते हैं और उनका बड़ा आकार बहुत प्रभावशाली होता है। जर्मन शेफर्ड। यह स्वभाव के काफी हिंसक और आक्रामक हो सकते हैं। पिटबुल। यह अपनी अत्यधिक ताकत और आक्रामकता के कारण किसी भी इंसान को मार सकता है। रॉटवीलर। यह निडर, आक्रामक और बेहद शक्तिशाली है, किसी को भी काटने में सक्षम है। साइबेरियाई हस्की। ये खतरनाक हैं और भेड़िए की तरह दिखते हैं। क्रोध आने पर ये किसी की भी हत्या कर सकते हैं। वुल्फ डॉग हाइब्रिड। भेड़िए और कुत्ते का एक हाइब्रिड है जो बहुत ही ज्यादा खतरनाक होते हैं। अभी चलता हूँ, कल फिर मिलते हैं।